हेलो एवरीवन एंड वेलकम आज के हमारे इस वीडियो में। आज इस तरीके से वीडियो बनाने का बहुत टाइम बाद मौका मिला है। बहुत सारी चीज़ें मेरे साथ एक साथ हुई तो इस तरीके से वीडियो बनाने का मौका नहीं मिला, इसके लिए सॉरी। बट आज हम जो वीडियो लेके आए हैं आपके लिए, जो इन्फॉर्मेशन जो बात मैं करूँगा इस वीडियो में वो बहुत ही आपको हेल्पफुल रहेगी। यदि आपके पास फोक्सवैगन की गाड़ी है, स्कोडा की गाड़ी है, या आपके पास इनोवा की गाड़ी है, या आपके पास ऑडी या BMW इस तरह की कोई गाड़ी आपके पास है, या मैं कहूँगा फोर्ड की गाड़ी है, तो भी ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। और हमारे मैकेनिक भाइयों के लिए, हमारे स्टूडेंट्स के लिए जो चीज़ें सीखते रहते हैं, इंटरेस्ट लेते हैं, बहुत कुछ सीखना चाहते हैं, उनके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। तो ये जो वीडियो है ये खासकर एक एग्जांपल लेके मैं बताऊंगा आपको, जो है फोक्सवैगन वेंटो डीजल गाड़ी की बात कर रहे हैं। हमारे जो मैकेनिकल इंजेक्टर होते हैं और जो CRDI इंजेक्टर है, उसमें एक जो बहुत बड़ा अंतर है जिसके बारे में सब लोग नहीं जानते, मैकेनिक भाई भी हमारे इसके बारे में नहीं जानते होंगे। वो जो एक अंतर जिसके बारे में बात कर रहा हूँ वो ये है कि जो मैकेनिकल इंजेक्टर होता है वो केवल एक बार फायर करता है मेन इंजेक्शन के दौरान। जब पिस्टन हमारा TDC पे पहुंच रहा है तो BTDC पे वो फायर करता है। बिफोर TDC पे रीच करने से कुछ डिग्री पहले वो फायर करता है केवल एक बार फायर करता है। कुल मिला के अच्छा कंबशन हो, अलग अलग कंपनियां अपना अलग अलग एंगल सेट करती हैं BTDC का, TDC पे पहुंचने से पहले। तो अलग अलग कंपनियों के अलग अलग मानक हैं, उसके हिसाब से वो डिग्री सेट करते हैं। पर जो हमारा CRDI का इंजेक्टर है वो एक बार फायर नहीं करता, वो करता है कम से कम 3 और ज़्यादा से ज़्यादा 5 बार फायर। अब 3 बार जो फायर करेगा वो है सोलेनॉइड टाइप का इंजेक्टर, 5 बार जो फायर करेगा वो है हमारा पीजो टाइप का इंजेक्टर। पीजो और सोलेनॉइड में क्या अंतर है, इसके लिए हमारी वीडियो बनी हुई है हमारे चैनल पे, आप देख सकते हैं वहाँ पे आके। तो जो सोलेनॉइड टाइप है वो 3 बार इंजेक्शन करता है। एक जब मेन फायरिंग का टाइम है तो उससे थोड़ी देर पहले। क्यों करता है? इसलिए करता है कि अंदर का जो टेम्परेचर है वो इतना रेज अप हो जाए कि जब मेन इंजेक्शन वो करे, पूरे प्रेशर पे एकदम जब वो इंजेक्शन करे हमारा इंजेक्टर, तो उस समय जितना भी फ्यूल वो इंजेक्ट करे तो वो सारा का सारा बर्न हो जाए। तो उस माहौल को गर्म करने के लिए, अंदर का जो टेम्परेचर है वो राइज अप करने के लिए वो एक प्री इंजेक्शन, पायलट इंजेक्शन करता है। बहुत हल्के, बहुत थोड़ा सा इंजेक्ट करता है डीजल। और एक हो गया फिर इसके बाद हमारा मेन इंजेक्शन, जिस पे हमारा इंजन की पावर, इंजन को पावर मिले, उसके लिए वो मेन इंजेक्शन किया जाता है। अब ये 2 इंजेक्शन हो गए। इसके बाद तीसरा इंजेक्शन किया जाता है, वो हमारा तीसरा पोस्ट इंजेक्शन होता है। वो भी एक तरीके से पायलट इंजेक्शन ही है, बहुत थोड़ा सा इंजेक्ट होता है। वो किस लिए होता है, उसका जो मेन रीज़न है वो ये है कि जो मेन इंजेक्शन हुआ वो बहुत ज़्यादा प्रेशर पे होता है, 800 बार, 900 बार, 1600 बार, 1200 बार। उसके द्वारा जो वाइब्रेशंस क्रिएट हुई हैं, उन वाइब्रेशंस को कैंसिल आउट करने के लिए, इससे हमारा इंजन साइलेंट हो जाता है। तो CRDI की जो इंजन है, अब स्विफ्ट है, कितना है डीजल इंजन, लेकिन फिर भी कितना साइलेंट है। तो उस इंजन के साइलेंट होने का कहीं ना कहीं रीज़न ये भी है कि जो हमारा CRDI इंजेक्शन है वो पायलट इंजेक्शन भी करता है। तो 3 इंजेक्शन करता है सोलेनॉइड, 5 इंजेक्शन करता है पीजो। अब ये 5 कैसे करेगा? एक तो मेन हो गया, 2 पहले करता है यानी 2 प्री इंजेक्शन, और 2 मेन इंजेक्शन के बाद 2 पोस्ट इंजेक्शन। अब भैया ये जो पीजो इंजेक्टर है ये 5 बार फायर कर रहा है, तो इसके जो डिग्री है क्रैंकशाफ्ट के रोटेशन के, वो बड़े ही क्या कहते हैं, बहुत ही ज़्यादा प्रिसाइज्ड होता है कि इतने डिग्री पर इतना पायलट इंजेक्शन, और इस डिग्री पर दूसरा पायलट इंजेक्शन, फिर मेन इंजेक्शन, और उसके बाद इतने डिग्री पर पोस्ट इंजेक्शन, और फिर दोबारा से पोस्ट इंजेक्शन। तो 5 बार ये फायर हो गया, तो डिग्री क्या हो गई, बहुत ही ज़्यादा प्रिसाइज्ड हो गई। अब ये चीज़, अब दिक्कत कहाँ आती है, आपके पास फोक्सवैगन वेंटो है,
आपने अपनी गाड़ी, आपको लगा आप मेरी गाड़ी की आवाज़ बढ़ रही है, तो मेरी गाड़ी की आवाज़ बढ़ रही है या मुझे इंजेक्टर जो है वो क्लीन करा लेने चाहिए, 1 लाख गाड़ी चल चुकी है, 1 लाख किलोमीटर, आपने क्या किया, इंजेक्टर निकाल के दे दिए। अब सामने जो भैया हैं जो आपके इंजेक्टर्स को कैलिब्रेट कर रहे हैं, भाई साहब उनके पास अगर सही मशीन नहीं हुई तो आपकी गाड़ी हो सकता है बिकने पे आ जाए, अगर वेंटो है। जैसा मैं फील्ड का एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ, मैंने वेंटो को इंजेक्टर्स के मारे बिकते हुए देखा है, कटते हुए देखा है, या फिर कस्टमर को 1 लाख रुपया लगाना पड़ता है, नए इंजेक्टर आते हैं वो इंस्टॉल होते हैं, बहुत महंगे इंजेक्टर हैं। तो क्या हुआ, आपने तो दे दिए कैलिब्रेशन के लिए, उन्होंने क्या किया, सेंसर्स उसके खोले, नोजल्स खोली और सारा सामान बाहर निकाल दिया इंजेक्टर्स में से, और क्या हो गया, उसकी सेटिंग हो गई आउट। पीजो इंजेक्टर है, हर मशीन पे होते भी नहीं है, बहुत ही कम मशीनों पे इसका सॉफ्टवेयर होता है। आपको बॉश की मशीन पे मिलेगा, डेल्फी की मशीन पे मिलेगा, इन्हीं दोनों मशीन पे ऑथराइज्ड मशीन, ओरिजिनल मशीन, फेक सिमुलेटर्स नहीं, डिब्बे नहीं, उस पर नहीं। तो उस पर आपको इसका सॉफ्टवेयर मिलेगा सेट कैलिब्रेट करने का। उस पर कैलिब्रेट करने के बाद भी जब आप इंजेक्टर्स को लगाते हैं गाड़ी में, तो ECU को, जो गाड़ी का दिमाग है, ECU को एक ट्रेनिंग देनी पड़ती है, एक लर्निंग करानी पड़ती है, उसे हम कहते हैं पायलट इंजेक्शन लर्निंग। ये यहाँ पे सबसे मेन चीज़ है। पायलट इंजेक्शन लर्निंग जो है वो कैसे होगी भैया, लैपटॉप लगेगा गाड़ी में जिसमें उसका सॉफ्टवेयर होगा, लैपटॉप यानी स्कैनर लगेगा, तो जिसमें सॉफ्टवेयर होगा, फोक्सवैगन वेंटो का लगाने के बाद आपको एक ऑप्शन आता है माइक्रो क्वांटिटी ऑफ इंजेक्शन लर्निंग। तो ये इस ऑप्शन से क्या होता है, जब आप इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे, एक हमारे भाई है अरुण देव आचार्य जी, वो मैकेनिक हैं, बहुत अच्छे मैकेनिक हैं। वैसे तो हम कभी मिले नहीं, ना हमने बात करी, बट मैंने उनकी वीडियोस देखी है, मैं उनका सब्सक्राइबर हूँ। तो उनकी इस वीडियो का लिंक मैं ज़रूर दूंगा, क्योंकि ये चीज़ ऑन फील्ड हमें पता थी, हम करते थे, लेकिन मेरे को बहुत अच्छा लगा उन्होंने इस बारे में वीडियो भी अपलोड करी। तो मैं उस वीडियो को देखने से कैसे होगा वो प्रोसेस आप आराम से कर सकते हैं अगर आप मैकेनिक हैं, आपके पास सॉफ्टवेयर है। बट अगर आप कस्टमर है तो ये बात जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि भैया माइक्रो इंजेक्शन लर्निंग का जो प्रोसेस है वो आपको चलाना पड़ेगा। इंजेक्टर्स फिट करने के बाद गाड़ी अपने आप ही, ECU जो है अपने आप ही गाड़ी को रेस करता है, फिर रेस डाउन करता है, रेस अप करता है, रेस डाउन करता है। इस दौरान ECU क्या कर रहा है, ECU उस पॉइंट को लर्न कर रहा है, उस एंगल को लर्न कर रहा है क्रैंकशाफ्ट के रोटेशन के, जहाँ पे हमारा इंजन नॉकिंग नहीं कर रहा। क्योंकि अगर पायलट इंजेक्शन गलत पॉइंट पे हो गई, हमारा पिस्टन ऊपर आ रहा है और मान लीजिए x डिग्री पर पायलट इंजेक्शन होना है, लेकिन अगर वो x डिग्री पे पायलट इंजेक्शन नहीं हुआ, पहले ही हो गया, तो वो तेल जलेगा नहीं, वो जाके पिस्टन पे बैठे आएगा और वो बाद में जलेगा जो नॉकिंग प्रोड्यूस करेगा। तो इस दौरान 40 मिनट तक ये प्रोसेस चलता है माइक्रो इंजेक्शन लर्निंग का। इस दौरान ECU देखता है कि किस पॉइंट पे पायलट इंजेक्शन होना है, पहले नंबर के सिलेंडर के इंजेक्टर का, दूसरे नंबर के इंजेक्टर का, तीसरे और चौथे नंबर के इंजेक्टर का किस किस पॉइंट पे होना है, जिससे गाड़ी हमारी बिल्कुल साइलेंट हो जाती है। साइलेंट तब होगी जब इंजेक्टर का कैलिब्रेशन बिल्कुल सही होगा। अगर इंजेक्टर का कैलिब्रेशन सही नहीं है, कुछ भी कर लेना, गाड़ी साइलेंट नहीं होगी। तो इसलिए इंजेक्टर का कैलिब्रेट होना ऑथराइज्ड मशीन पे, ओरिजिनल मशीन पे ज़रूरी है। आप फोक्सवैगन अगर आपके पास है, आपके पास इनोवा की गाड़ी है, स्कोडा की गाड़ी है, BMW है, ऑडी है, जिसमें कॉन्टिनेंटल के इंजेक्टर्स लगे हैं, जैसे डस्टर है 110, तो वो सारी गाड़ियाँ जिसमें कॉन्टिनेंटल के इंजेक्टर्स लगे हैं, फोर्ड गाड़ी में लगे हैं, तो ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है। बॉश के पीजो इंजेक्टर्स, बल्कि मैं ये कहूँगा जिन जिन गाड़ियों में पीजो इंजेक्टर्स हैं उसमें ये करना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा कुछ गाड़ियाँ और हैं, जैसे Hyundai की है i20 जिसमें डेल्फी के इंजेक्टर्स हैं, उसमें C2i C3i इंजेक्टर्स हैं, तो उसमें ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है कोडिंग का। तो ये प्रोसेस करने के बाद ही जब
हमारा ECU लर्न कर लेगा कि 1 नंबर का जो सिलेंडर है उस पर जो इंजेक्टर है वो इतने डिग्री रोटेशन पे पायलट इंजेक्शन करेगा, तो तभी हमारी ये जो गाड़ी है वो साइलेंट होगी, जब ECU हर एक इंजेक्टर की एक पोजीशन डिनोट कर देगा। तो ये जिन लोगों को दिक्कत आती है फोक्सवैगन वेंटो में, खास करके बहुत ज़्यादा नॉकिंग की आवाज़, बहुत शिकायत करते हैं लोग, खासकर जो सेकंड हैंड गाड़ी खरीदते हैं वेंटो, तो बहुत शिकायत रहती है उन्हें नॉकिंग की। तो ये प्रॉब्लम इस तरीके से सॉल्व होगी। तो आई होप आपको इस वीडियो से बहुत कुछ नॉलेज मिली होगी अपनी गाड़ी के बारे में, और अगर कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट्स के थ्रू ज़रूर पूछें। थैंक यू।